तो डीजल लोकोमोटिव के जितने भी फैन हैं वो वीडियो को पहले ही लाइक कर देना। तो क्वेश्चन ये है कि डीजल लोकोमोटिव स्टेशन पर खड़े रहे चाहे कहीं और खड़े रहे, वो खड़े खड़े डीजल कितने पी जाते हैं पर उसे बंद नहीं किया जाता। तो क्या भैया डीजल फ्री में मिल रहा है जो लोको पायलट इसे बंद नहीं कर रहे हैं? देखिए कारण तो बहुत सारे हैं पर जो इसका मेन मुद्दा है वो बताता हूँ। आपको पता होगा ट्रेन में ऑलरेडी ब्रेक लगा होता है, उसके ब्रेक शू को हटाने के लिए एयर प्रेशर का यूज किया जाता है और अगर इंजन को बंद कर दिया गया तो ये जो प्रेशर है वो फुस फुस करते हुए निकल जाएंगे, जिसके बाद पहिए में ब्रेक लग जाएगा और इस प्रेशर को वापस बनाने में बहुत ज्यादा टाइम लगता है। इसलिए लोको पायलट डीजल की कुर्बानी दे देते हैं पर वो फुस फुस करके भागने वाली गैस की कुर्बानी नहीं देंगे।